रफ्तार वाली ट्रेन। इस सपने की पहली झलक रेल बजट में दिखाई देगी। देश में बुलेट ट्रेन आएगी, काम शुरू हो जाएगा। हाई स्पीड ट्रेन भी चलेगी। इस पटरी पर ट्रेन और तेज, बहुत तेज दौड़ेगी। हाई स्पीड रेल को आना चाहिए, इसमें तो कोई संदेह किसी को नहीं है, और जल्दी जल्दी आना चाहिए, क्योंकि जो भी हमारा जो रेलवे प्रणाली है उससे जो पैसेंजर की जो डिमांड है, जो ट्रैफिक डिमांड है, उसको पूरा करने में बहुत ही मुश्किल आ रही है। एक डायमंड क्वाड्रिलैटरल प्रोजेक्ट बनेगा, उत्तर दक्षिण